अगर आपका लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है तो घबराने की जरूरत नहीं। यहाँ हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि कैसे इस समस्या को ठीक किया जाए। स्टेप 1, चेक द पावर सप्लाई। सबसे पहले ये सुनिश्चित करें कि आपका चार्जर सही तरीके से कनेक्टेड है। किसी दूसरे चार्जर से टेस्ट करें, चार्जिंग पोर्ट में कोई डैमेज तो नहीं। स्टेप 2, एक्सटर्नल डिवाइसेस हटा दें। अगर लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है तो यूएसबी ड्राइव, एसडी कार्ड या कोई और एक्सटर्नल डिवाइसेस हटा दें। कई बार ये डिवाइसेस लैपटॉप के बूट को ब्लॉक कर सकती हैं। स्टेप 3, परफॉर्म अ हार्ड रीसेट। बैटरी हटाएं अगर रिमूवेबल है। पावर बटन को 30 सेकंड तक दबा कर रखें। अब चार्जर लगाकर लैपटॉप ऑन करने की कोशिश करें। स्टेप 4, चेक द बैटरी एंड रैम। अगर बैटरी रिमूवेबल है तो उसे निकाल कर सीधे चार्जर से ऑन करने की कोशिश करें। लैपटॉप का बैक कवर खोलें और रैम को निकाल कर फिर से लगाएं। स्टेप 5, चेक फॉर ओवर हीटिंग एंड हार्डवेयर इश्यूज। लैपटॉप का फैन सही से काम कर रहा है या नहीं। मदरबोर्ड या पावर सप्लाई सर्किट में कोई डैमेज तो नहीं। अगर इन स्टेप्स के बाद भी आपका लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है तो यह मदरबोर्ड या पावर सप्लाई की गड़बड़ी हो सकती है। सुराज कंप्यूटर्स से संपर्क करें और हम आपके लैपटॉप को फिर से चालू कर देंगे। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें।